आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे काफ़ी प्रोडक्ट्स की, जिनमें से 5 अराउंड कोट्रॉनिक्स के हैं और एक एलोकैको कंपनी का है। तो चलिए सबसे पहले कोट्रॉनिक्स के बायो लॉक की अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए कुछ इस प्रकार से है। ये बेसिकली एक ताला है जो आपकी उंगली से खुलेगा, ना कि कोई चाबी से। ये भारतीय कंपनी कोट्रॉनिक्स का है। ये देखिए बायो लॉक, इसके लिए कोई चीज़ नहीं चाहिए, ये आपकी फिंगर से खुलेगा और ये पानी और मिट्टी से आपको इसको सेव भी करता है, ये उसको रेजिस्ट करता है। ये देखिए इसका दाम जो है अराउंड 3000 का है, पर मैंने ऑनलाइन अराउंड 1000 का खरीदा है। इस प्रकार से है इसकी पैकेज। चलिए इसे खोल कर बहुत ही शानदार बॉक्स। मैं भी आज पहली बार इसे खोल रहा हूँ। चार्जर बेस्ड है। रिव्यू मैं इसका अभी इस वीडियो के बाद एक वीडियो आएगी, उसमें इन सब के रिव्यूज़ दिखाऊंगा। अभी फॉर द टाइम बिंग इन सब की अनबॉक्सिंग ही होगी। ये देखिए ये कुछ इस प्रकार का है। मैं प्रिज्यूम कर रहा हूँ कि इसे पहले चार्ज करेंगे एंड प्रोबेबली कोई ऐप के शायद थ्रू हम इसे चलाएंगे या अपनी फिंगर यहाँ स्कैन करें। तो ये कुछ इस प्रकार का बहुत ही खूबसूरत भारतीय कंपनी कोट्रॉनिक्स की ओर से। तो ये थी हमारी आज पहली अनबॉक्सिंग कोट्रॉनिक्स बायो लॉक फिंगरप्रिंट पैड लॉक। जो अब सेकेंड प्रोडक्ट है जिसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे वो है कोट्रॉनिक्स का क्लिकी। ये बेसिकली काम आता है अंधेरे में अपने फ़ोन से वीडियोस या सेल्फी के लिए। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम इसको हम खोलते हैं। वैसे मैंने पहले ही थोड़ा सा खोल दिया था। ये इसके साथ एक USB-B वायर है और इस साइड इसका पोर्ट है और यहाँ है इसका ऑन ऑफ बटन। चलिए इसे पहले पावर बैंक से कनेक्ट करते हैं। आप देखते हैं अब ये कुछ देर चार्ज होगा। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे लाइट ब्लिंक कर रही है, उससे पता चलता है कि ये चार्ज हो रहा है। लेट अस सी अगर ये ऑन होता है। तो चलिए हम कुछ टाइम के लिए इसे साइड पे छोड़ देते हैं और उसके बाद जैसे ही ये थोड़ा सा चार्ज और होगा तो मैं आपको इसकी लाइट दिखाऊंगा। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो इन दी लाइन है वो है कोट्रॉनिक्स का ही प्रिलो 2 लैंप विद वायरलेस चार्जिंग एंड पेन होल्डर। ये देखिए ये बेसिकली एक लैंप है जो कि ऑब्वियसली आपको लाइट तो पकड़ाएगा ही, अलॉन्ग विद इट इसमें आप अपना फ़ोन भी वायरलेस चार्ज कर सकते हैं। एंड ये पेन एंड अगर कुछ भी आपने इसके ये बॉक्स में डालना है तो वो रख सकते हैं। ये देखिए इसकी आउटपुट है 5 वॉट, 7.5 वॉट और 10 वॉट। माइक्रो
USB है कनेक्शन, ऑन ऑफ बटन है और LED इंडिकेटर है कुछ इस साइड में। और इसका दाम है तकरीबन 1300 रुपये, पर आप अराउंड 700-800 में इसे खरीद सकते हैं। ये देखिए 10 वॉट वायरलेस आउटपुट इसकी, जो कि मैक्सिमम। चलिए इसी ऐसी है कुछ पैकिंग्स। अच्छा उल्टा इस प्रकार से है, बहुत ही खूबसूरत ब्लैक कलर में फ्लेक्सिबल वायर है इसकी। ये रहा इसके साथ इसके साथ है ये चार्जिंग केबल, मैनुअल, इलेक्ट्रॉनिक्स की वारंटी, इलेक्ट्रॉनिक्स की इस प्रोडक्ट के लिए वारंटी की रजिस्ट्रेशन इस। और इसमें अगर हम प्रोडक्ट देखें तो बहुत ही स्लीक सा है। इसमें चार्जिंग के लिए ये वाला पॉइंट है, यहाँ पे हम कुछ पेन्स एक्सेट्रा रख सकते हैं। और लैम्प को ऑन ऑफ करने के लिए ये वाला है बटन। ये फ्लेक्सिबल है, इस साइड किसी भी साइड इसको रोटेट कर सकते हैं। तो ये रहा इलेक्ट्रॉनिक्स का लैम्प विद वायरलेस फोन चार्जिंग एंड पेन होल्डर। तो जो अगला प्रोडक्ट है वो है कोट्रॉनिक्स का ऑटो 12 स्मार्ट ऑडियो कनेक्टर। ये बेसिकली काम वहाँ आता है जहाँ आपकी कार में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी ना हो, ताकि आप अपना फ़ोन इसके साथ कनेक्ट कर लें और ये आगे थ्रू ऑक्स केबल आपके कार में कनेक्ट हो जाएगा। तो ये बड़ी काम की चीज़ है। और इसमें ये स्पेसिफिकेशंस आप पढ़िए। ब्लूटूथ वर्जन 5.1 है और प्रोडक्ट का जो इनपुट है वो 5 वोल्ट का है, जो कि ऑब्वियसली आप कार में 12 वोल्ट सॉकेट में चार्जर डाल के फिर इसको कनेक्ट करेंगे थ्रू USB। कुछ ऐसा है। और इसका जो दाम है अराउंड यहाँ 1500 का है, पर आप अराउंड 1000 में से खरीद सकते हैं। इसमें जो है 3.5 mm का ऑक्स केबल है और आप इससे अपने सॉन्ग्स की बास इंक्रीज कर सकते हैं। और हैंड्स फ्री कॉलिंग है ऑब्वियसली, और आइसोलेटेड रबर माइक्रोफोन कैविटी फॉर नॉइज suppression. So rather than to talk about it, let me open it. कुछ ऐसा है, इसमें मैनुअल है। ऐसा कुछ ये आपका सॉन्ग की बास इंक्रीज करने के लिए, ये हैंड्स फ्री कॉलिंग के लिए, और ये प्रोबेबली स्पीकर है। ये भी इसके साथ एक प्रोबेबली एक्स्ट्रा पेयर है चिपकाने के लिए शायद।
ये रहा USB पोर्ट और ये रहा ऑक्स केबल। इसके अलावा फ़िलहाल कुछ और है नहीं है। तो पुरानी कार्स के लिए ये बहुत शानदार प्रोडक्ट है, पोर्ट्रोनिक्स का ऑटो 12। तो अभी के लिए हम इसे साइड पे रख देते हैं। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रोडक्ट की ओर, जो कि फिर पोर्ट्रोनिक्स का है, ऑटो 15 स्मार्ट ऑडियो कनेक्टर फॉर कार। ये भी बेसिकली कार के में अपने फ़ोन को कनेक्ट करने के लिए है, जिन कारों में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इनबिल्ट नहीं है। इसमें बेसिकली ये है कि हम इसकी FM ट्यूनिंग अपने कार की FM ट्यूनिंग के साथ मैच कर लेंगे और उसके बाद आप वायरलेसली अपने फ़ोन से अपनी कार में सॉन्ग सुन पाएंगे। और उसके अलावा इसमें 2 USB चार्जर हैं और पावर डिलीवरी की फास्ट वायरलेस चार्जिंग भी है, और ऑब्वियसली कॉल्स भी सुन सकते हैं, फोन अपने सॉन्ग्स में बास भी इंक्रीज कर सकते हैं। लेट अस ओपन। सबसे पहले तो मैनुअल है, वारंटी कार्ड हो गया, ये रहा प्रोडक्ट। जैसा कि मैंने कहा था, ये कार चार्जर की शेप में है, USB पोर्ट है, ये क्विक चार्जिंग पोर्ट है। जिन फोन्स में क्विक चार्जिंग की चिप है, और ये पावर डिलीवरी का पोर्ट है जिसका मैक्सिमम आउटपुट 20 वॉट है। जैसे कि आईफोन जो है, आईफोन 10 ऑनवर्ड्स है, वो 18 वॉट पे चार्ज होते हैं। और ये कॉल्स सुनने के लिए, एंड एज आई टोल्ड यू, ये बास इंक्रीज करने के लिए। ये देखिए कुछ इस प्रकार से है। ये बहुत ही शानदार प्रोडक्ट फ्रॉम पोर्ट्रोनिक्स ऑटो 15, मस्ट हैव। और दोस्तों, जो लास्ट आज का प्रोडक्ट है, जो कि एक बेसिकली पावर क्यूब है, और ये अमेज़ॉन पे प्रोडक्ट सर्च करते करते मेरी आंख इस पे आ गई, एंड आई जस्ट फेल्ट कि ये वर्थ मेंशनिंग है। जनरली जब हम कोई भी अडेप्टर खरीदते हैं तो उसमें बेसिकली बड़ा प्लग डालने के लिए सॉकेट होता है एक, और उसके अलावा 2 छोटे छोटे सॉकेट होते हैं। तो अगर हमने बड़े 3 प्लग डालने हों, मतलब उनमें दैट इज़ नॉट पॉसिबल। बट ये बहुत ही शानदार इनोवेटिव एक प्रोडक्ट है, जिसमें बेसिकली 3 या 4 साइड पे आप बड़े प्लग डाल सकते हैं। ये एक क्यूब की शेप में है, और ये एक, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने लिखा भी है, नीदरलैंड के डेल्फ्ट यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के कुछ स्टूडेंट्स ने ये इनोवेट किया है। ये देखिए, इसका दाम जो है तकरीबन 400 रुपए के आसपास है अमेज़ॉन पे। कई बार सेल में या ऑफ में आपको 350 के करीब भी मिल सकता है। हालांकि यहाँ इन्होंने 749 किया हुआ है मेंशन। तो नाउ लेट अस ओपन इट।
इसी तरीके से ही मैंने खोल दिया। मैं इसमें कुछ ये बहुत ही इनोवेटिव और शानदार प्रोडक्ट है, जिसमें हर साइड एक 1 2 3 5 साइड इसमें सॉकेट है। तो बेसिकली आप 5 बड़े प्लग एट द सेम टाइम यूज कर सकते हैं। बहुत ही शानदार टेक्नोलॉजिकल चीज है ये। पावर ट्यूब है ये। हालांकि ये देखिए बहुत ही शानदार, बिकॉज एक इनोवेटिव प्रोडक्ट है तो आई जस्ट फेल्ट लाइक शेयरिंग विद यू। तो ये हैं आज के हमारे अनबॉक्सिंग किए हुए प्रोडक्ट। अब अगले वीडियो में इन सब का रिव्यू आएगा। नमस्कार।